हेलो फ्रेंड्स, आज मैं मखाना मिल्क की रेसिपी लेकर आई हूँ। ठंड की मौसम शुरू हो चुकी है। ऐसे मौसम में हर घर में चाहे बच्चे हों या बूढ़े, सब कोई को किसी न किसी तरह से सर्दी खांसी हो ही रही है और सब के सब बीमार हो रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आप ये दूध हर एक दिन गैप करके ले लेंगे या फिर आप डेली भी बना कर लें तो आप मेरा विश्वास माने, आपको बिल्कुल सर्दी खांसी नहीं होगी और आप पूरे ठंड बहुत ही अच्छे से रहेंगे। तो चलिए हम इसे क्यों ना बनाएं और क्यों ना पिएं। मैं इसमें बादाम और किशमिश डाल रही हूँ। आप फ्रेंड्स इसमें अगर छुहारे डाल देंगे 8 से 10 अच्छे से उसे भिगो करके और उसके बीज निकाल करके, तो ये दूध आपको और अधिक फ़ायदा करेगा। मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को खजूर वाली दूध नहीं पसंद होती है। फ्रेंड्स, इसमें हल्दी डालना बहुत ज़रूरी है। हम सभी को पता है कि हल्दी वाली दूध कितना फ़ायदा देता है। हम बचपन से हल्दी वाली दूध पीते आ रहे हैं। मैं जब भी ठंड की सीज़न आती है ये मखाने वाली दूध ज़रूर बनाती हूँ और बच्चे के साथ साथ मैं खुद भी पीती हूँ। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड।